दोस्तों आज हम जानेंगे बिल्लियों के बारे में कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जिनके बारे में शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। तो लेट्स बिगिन। नंबर 1, हर साल सिर्फ चीन में ही 4 मिलियन बिल्लियों को मारकर खाया जाता है। नंबर 2, बिल्लियां दिन में 13 से 14 घंटे सोती हैं और ये अपनी 70% जिंदगी सोने में बिता देती हैं। नंबर 3, बिल्लियां अपनी पूंछ की लंबाई से 7 गुना ज्यादा ऊंचाई तक कूद सकती हैं। नंबर 4, इनके बारे में आश्चर्यजनक बात यह है कि बिल्लियां और चूहे में यह खास बात होती है कि ये दोनों समुद्र का पानी पी सकते हैं। नंबर 5, बिल्लियों को कई सारे जानवरों की प्रजाति लुप्त करने का कारण भी माना जाता है। नंबर 6, बिल्लियां 100 तरह की आवाज निकाल सकती हैं जबकि कुत्ते सिर्फ 10 तरह की आवाज निकाल पाते हैं। ऐसी और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।